मार यही रही है, भी क्या पता जरूरत पड़ जाते नहीं, मगर यही रही है कभी और ठाने में जरूरत पड़ जाता है। दूर से बना नहीं बना जा रहा वो देखिए हम तुम्हें माइक ठाक लाएगा, माइक ठाक लिया फिर तेरा चैनल बढ़वा दूंगा मैं माइक ठाक ला। चाहूं भाई और टक लो मेरी तरफ को आ रहा यहाँ तो गरादी में पकड़ा इसमें भैया वो ब्रैकेट पे चल काट देगा एकदम। हाँ कटाई भैया ये काम करियो लोहा है ये बक्से का भाई इतनी तरफ का देख रहा हूँ क्या भाई हट जा तू जाओ भाई आइयो खंबे में लगे अभी हाँ निकल रहा है अब हम बताए भाई अब इस वाली गरारी पे टेक लो। हाँ भाई इस वाली पे लाओ अभी अभी पहली बार इसी पे आएगा यहाँ तक। चलो भाई उठाओ फिर बढ़ाओ मैं खाऊँ। हाँ भाई उठाओ जरूर पड़ेगा रुक गाड़ी की तरफ नहीं उठ रहा है तो हाँ उठना तुम्हारी हाँ चले भाई तो बढ़िया अभी इस पे लाओ ठंडा इस बराबर तो भाई लगाते नीचे टेक दे। हाँ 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 ठीक है और भी तो जोर लगाओ हम मान लें